बाढ़ के खतरे से दिल्ली भी दूर नहीं है। यमुनानगर के हथनी कुंड बैराज से आज सुबह से ही लगातार पानी छोड़ा जा रहा है। लाखों क्यूसेक पानी दिल्ली की ओर बढ़ गया है। यमुना के बढ़ते जलस्तर को देखते हुए लोहे का पुल बंद कर दिया गया है। हथनी कुंड से चला पानी, दिल्ली के लिए चेतावनी। पहाड़ों पर मूसलाधार, यमुना में हाहाकार। हथनी कुंड में पानी की हुंकार को सुनिए, इसके रौद्र रूप को देखिए। इसका ये रौद्र रूप देश की राजधानी दिल्ली को डरा रहा है। पहाड़ों पर हुई बारिश का पानी लगातार हथनी कुंड बैराज तक आ रहा है, जहां से उसे दिल्ली की ओर भेजा जा रहा है। सुबह से ही दिल्ली की ओर लाखों क्यूसेक पानी छोड़ा जा चुका है। सुबह 5 बजे से 1,08,000 क्यूसेक पानी छोड़ा गया। घंटे भर बाद 1,03,000 क्यूसेक और अगले ही घंटे 93,000 क्यूसेक पानी दिल्ली की ओर रवाना कर दिया गया। सुबह 8 बजे से 93,000 क्यूसेक पानी और छोड़ दिया गया। छोटी छोटी नहरों को बंद कर सारा पानी राजधानी की ओर छोड़ा गया है। दिल्ली की ओर खुलने वाले हथनी कुंड बैराज के गेट खोल दिए गए। लाखों क्यूसेक पानी दिल्ली की ओर बहाया गया तो यमुना में बाढ़ के हालात पैदा हो गए। जब ये पानी दिल्ली तक पहुंचेगा तो निचले इलाके डूब सकते हैं। जहां तक खतरे के निशान का पैमाना है तो फिलहाल हालात काबू में हैं। इस वक्त हम दिल्ली में आईटीओ घाट पर मौजूद हैं और यहाँ पर तस्वीरें ये दिखा रही हैं कि यमुना में पानी का